वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आई गेम इन टेक। दोस्तों, मैं आज आया हूँ एक नए वीडियो के साथ जिसमें हम आज बात करेंगे एक गेमिंग गैजेट की जो कि है वन हैंडेड मैकेनिकल आरजीबी कीबोर्ड रेड ड्रैगन की तरफ से। तो अगर आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पे भी क्लिक करें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले रिसीव हो। तो चलिए बिना कुछ देरी किए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो ये रहा दोस्तों आपके सामने वो गैजेट जिसकी हम आज बात करने वाले हैं, रेड ड्रैगन का वन हैंडेड कीबोर्ड विद आरजीबी। ये आप खुद कंट्रोल कर सकते हैं। प्लस ये आप देख सकते हैं, ये इसका जो एक्स्ट्रा पैड है ये आपके पाम के लिए है। तो ये बस गेमर्स के लिए है, खासकर जो पीयूबीजी या बाकी गेम्स खेलते हैं इस पर मेंशन किया गया है। तो वैसे मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे DITI लिखा है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट और देखते हैं हमें इसमें क्या क्या मिलता है, उसकी क्वालिटी कैसी है।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारी अब अनबॉक्सिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। ये आपके सामने है रेड ड्रैगन का वन हैंडेड कीबोर्ड। ये गेमिंग कीबोर्ड है, एक्चुअली RGB कीबोर्ड। इसमें हमने अभी ये स्टिकर भी चिपका दिया है इतनी देर में ही। तो मैं अब आपको इसका ये वाला सेटअप दिखाऊंगा, ये जिसमें RGB काम कर रहे हैं। बटन्स तो इसके ऑलरेडी काम कर रहे हैं, ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें जो ये RGB है, लाइट कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं और कौन सी की पे आप कौन सा फंक्शन रखना चाहते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये वाला बटन है, यहाँ पे स्पेस बार है। आप इनको अपने हिसाब से जीवन को एंटर रख सकते हैं, इसको भी एंटर रख सकते हैं, आपके अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये बाकी सारी जो जीवन कीज़ हैं, ये जो सारी कीज़ हैं, ये सारी कस्टमाइजेबल कीज़ हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ सेटअप सारा कंप्यूटर पे। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये वाला देखिए हमने ये डाउनलोड करके रखा है। ये आपको रेड ड्रैगन साइट से ही मिलेगा ईजिली। फिर आपको अपना ये वाला K585 सीरीज़ है, ये उसी सीरीज़ का कीबोर्ड है। ये देखिए, ये मैं ओपन कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा इसको डाउनलोड कैसे करना है। ये देखिए, reddragonzone.com पे जाना है आपको और यहाँ पे कीबोर्ड्स पे मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे डाउनलोड, जब आपको यहाँ पे देखना है कि आपने कौन सा कीबोर्ड, आपके पास जो वाला होगा आपको वैसा ही सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा उसी के लिए। ये देखिए मेरे पास है K585 वन हैंडेड वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड। ये देखिए यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर है, ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है। तो अगर आपको डाउनलोड करना होगा या इसको, तो मैं आपके लिए दिखा रहा हूँ कि आपको इसको कैसे डाउनलोड करना है सॉफ्टवेयर को और RGB को कैसे कंट्रोल करना है। तो चलिए मैं बंद रखता हूँ। तो बाकी सब आपको जो कंप्यूटर चलाना जानता है उसको पता ही है कि हमें डाउनलोड्स में वाकई बाद में जाना है। यहाँ पे देखिए डाउनलोड्स, ये माई कंप्यूटर पे क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड्स, और यहाँ पे आपको ये रेड ड्रैगन का, ये पहले आपको एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको ये डाउनलोड करना है। ये आपको सबसे पहले एक्सट्रैक्ट करना है ये वाला, तो उसके बाद आपको इंस्टॉल करना है। तो फिर इसका जो आइकन है आपको यहाँ पे आएगा, या आप अपने हिसाब से आइकन यहाँ पे रख सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने ओपन किया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोफाइल 1, प्रोफाइल 2, प्रोफाइल 3, प्रोफाइल 4। ये अपने हिसाब से आप कीज़ को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं जाऊँगा लाइट प्रोफाइल पे। RGB की जो लाइटिंग है वो हम कैसे कंट्रोल करेंगे, इसकी ब्राइटनेस आपको कितनी रखनी है, इसकी स्पीड, कि RGB की स्पीड कैसे रहेगी, ज़्यादा ज़ोर से ब्लिंक होगा, कम होगा, वो आपको अपने हिसाब से देखना है। कलर रखना है या वन कलर रखना है, वो आपके हाथ में। तो ये था ये वाला। अब डायरेक्शन के हिसाब से आप राइट टू लेफ़्ट इसको RGB मूव कराना चाहते हैं इसके लाइट, या लेफ़्ट से राइट, ये वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं। उसके बाद जाएंगे हम द ट्रायल ऑफ लाइट, ये पहला ऑप्शन था। 5 ऑप्शन है इसमें, ये देखिए आप यहाँ पे कीबोर्ड पे भी देख सकते हैं। ये ट्रायल ऑफ लाइट में क्या है, सारी कीज़ एक ही कलर में आपको डिस्प्ले होंगी। फिर उसके बाद कलर रैंडमली धीरे धीरे चेंज होता जाएगा सिंगल कलर में। तो थर्ड वन है पास विदाउट ट्रेस। ये देखिए पास विदाउट ट्रेस मीन्स, ये देखिए मैं किसी एक बटन पे क्लिक करता हूँ, ओनली वही सिंगल बटन, उसमें RGB जलेगा, ऑन होगा। ये देखिए। देन आफ्टर रिपल ग्राफ, ये देखिए रिपल ग्राफ में क्या होगा, मैं अगर कोई भी बटन दबाऊंगा तो सीधा वेव जैसे निकलेगी। ये देखिए कहीं से भी सीधा वेव जैसी निकलेगी RGB की हर एक बटन पे। तो देन आफ्टर जाते हैं, लास्ट वाला ऑप्शन जो है फास्ट एंड फ्यूरियस, ये मूवी का नाम भी है वैसे। ये देखिए इसमें क्या होगा, आपको जो ये वाला बटन है S बीच में है, ये मिडिल बटन है इसका, ये यहाँ से कीज़ सीधा पूरे बॉर्डर तक जाएंगी हर एक कीज़ पे। यहाँ से लाइट जल के धीरे धीरे आपको लगेगा कि ये फ्रॉम सेंटर टुवर्ड्स द, तो ये यहाँ पे लाइट जो है यहाँ से बिल्कुल चारों तरफ ये लाइट जलेगी 1 बाय 1। ये देखिए
यहाँ से स्टार्ट होके आपको लगेगा कि ये फैल रही है पूरे कीबोर्ड में। ये देखिए यहाँ से बिल्कुल कलर चेंज होता जाएगा, मल्टीपल कलर आएंगे इसमें। वैसे इसमें आपको 1.6 मिलियन कलर कॉम्बिनेशंस होती है। वैसे आपको दिखेंगे नहीं कि अलग अलग कलर होगा कोई, बट आपको पता ही है कि ये डिजिटली होता है सारा, RGB कैसे कंट्रोल होता है। तो दोस्तों ये थे इसके पूरे डिटेल। रेड ड्रैगन का है ये कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड, वन हैंडेड कीबोर्ड है एक्चुअली, आपको ये मैं बताना ही भूल गया। ये देखिए इसके साथ आपको ये पाम रखने का पाम रेस्ट है ये, तो उससे आपको ईज़ होती है गेम खेलने के लिए। तो बाकी अगर इसकी क्वालिटी की बात की जाए, क्वालिटी इसमें बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, ये आप देख सकते हैं। और साथ ही इसमें आपको 2 4 5 कीज़ आपको एक्स्ट्रा मिलती हैं साथ में। वैसे भी इस ऐसे कीबोर्ड्स को कुछ होता नहीं है, क्योंकि ये इसी काम के लिए होते हैं, टफ काम करने के लिए होते हैं ये। और ऊपर से मैकेनिकल है, आप ये भी अगर इसमें से बाई चांस कुछ भी टूट जाए, ये बदली हो सकता है, चेंज होता है ईजीली। आपको कोई भी लेमैन बोलते हैं, लेमैन भी इसको चेंज कर सकता है, बहुत ईजी है। बट थोड़ा सा आपको ये कॉस्टली पड़ेगा, अराउंड 3200। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं ये। और इसकी जो वायर क्वालिटी है ये देखिए। दूसरी बात ये है कि ये वायरलेस नहीं है, इसमें आपको ये वायर्ड है, USB 2.0 टाइप C है ये। बट इसकी वायर क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसमें भी लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम निकलेगा, तो देखते हैं आगे गेम चला के। तो ये था इसका सारा इन्फॉर्मेशन, और इसकी आपको मैं ये जो डिटेल दिया मैंने आपको कि इसको कैसे चलाना है, तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और आपको इसकी अनबॉक्सिंग कैसी लगी। तो ऐसी ही बहुत सारी वीडियोस आपके सामने लाने के लिए आपको हमें सपोर्ट करना पड़ेगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हैव अ ग्रेट डे।